सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट रेसिपी सबसे पहले देखने के लिए। लेमन राइस बनाने के लिए हमें चाहिए, ये मैंने 3 कप पके हुए बासमती चावल लिए हैं। बासमती चावल ज़रूरी नहीं है, आप कोई भी चावल ले सकते हैं। चावल बनाने की रेसिपी की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तेल, सूखा नारियल कद्दूकस किया हुआ थोड़ा सा, सरसों आधा चम्मच, चना दाल 1 चम्मच, उड़द दाल 1 चम्मच, मूंगफली 2 चम्मच, 2 इंच अदरक का टुकड़ा बिल्कुल पतला कटा हुआ, आप कद्दूकस करके भी ले सकते हैं। 4 हरी मिर्च 20 से लंबी कटी हुई, 10-12 करी पत्ता, नींबू का रस 3 चम्मच, हींग 2 पिंच, हल्दी पाउडर 1/4 चम्मच और नमक स्वाद अनुसार। सबसे पहले गैस पर कढ़ाई चढ़ाएंगे और इसमें 3 बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल गरम होने पर चना दाल डालेंगे, उड़द दाल डाल देंगे। कुछ सेकंड बाद मूंगफली के दाने डाल देंगे। थोड़ा सा भूनने के बाद सरसों डाल देंगे। बारीक कटा हुआ अदरक डालेंगे। इन सभी चीज़ों को हम लगभग 1 मिनट तक भूनेंगे। 1 मिनट हो चुके हैं और ये भी अच्छी तरह भुन चुका है। अब हरी मिर्च डाल देंगे, करी पत्ता डालेंगे, हल्दी पाउडर डाल देंगे, हींग डाल देंगे। कुछ सेकंड बाद नींबू का रस डालेंगे और इसे मिला लेंगे। नींबू का रस डालने के तुरंत बाद हम इसमें पके हुए चावल डाल देंगे। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और अब इसे हम अच्छी तरह मिला लेंगे। मिलाने के बाद थोड़ा सा कद्दूकस किया हुआ सूखा नारियल डालेंगे और इसे अच्छी तरह मिला लेंगे। बस हमारा चावल तैयार है। गैस बंद कर देते हैं और लास्ट में ऊपर से थोड़ा सूखा नारियल डालकर गार्निश कर देंगे। और ये देखिए, खट्टा चटपटा स्वादिष्ट लेमन राइस बनकर तैयार है। हम इसे रायते और चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। चलिए सर्व करके दिखाती हूँ आपको। चावल को हम प्लेट में निकाल लेंगे और ऊपर से थोड़ा सूखा नारियल डालकर सर्व करेंगे। लिए हमने 1 ग्लास बासमती राइस लिया है, जो वजन करें तो लगभग 200 ग्राम है। लगभग 100 ग्राम फ्रोज़न मटर ली है, आप चाहें तो फ्रेश मटर यूज़ कर सकते हैं। 2 बड़े चम्मच देसी घी, 12 से 15 काजू, नमक स्वादानुसार, काली मिर्च पाउडर 1 छोटी चम्मच, 10 से 12 बारीक कटी लहसुन की कलियां, 2-3 हरी मिर्च, 10 से 12 करी पत्ते और बारीक कटा हरा धनिया थोड़ा सा। खड़े मसालों में हमने 2 तेजपत्ता, 12 से 15 खड़ी काली मिर्च, 3-4 लौंग, 4 से 5 छोटी इलायची, 1 बड़ी इलायची और 1 जावित्री ली है। तो गैस ऑन करते हैं। अब कुकर में घी डालकर अच्छे से फैला लेंगे।
इसमें हरी मिर्च डाल देंगे, करी पत्ते भी डाल देंगे, लहसुन भी डाल देंगे। मैंने पहले से ही इसे काट कर रखा था। अब सारे खड़े मसाले जो मैंने लिए थे वो भी डाल देते हैं और इसे चलाएंगे। अब काजू भी डाल देंगे और चलाते रहेंगे, जिससे हमारे मसाले और काजू जले नहीं। और काजू को हम तब तक भूनेंगे जब तक कि हमारा काजू सुनहरा ना हो जाए। अब हमारे काजू सुनहरे हो चुके हैं। अब हम मटर डाल देते हैं। मैंने फ्रोज़न मटर ली है, इसलिए 1 मिनट तक ही भूनेंगे। अगर आप फ्रेश मटर यूज़ कर रहे हैं तो आप इसे 2 से 3 मिनट तक भूनें। बीच बीच में हम चलाते रहेंगे, वरना तले से जल सकता है। अब हमारे मटर भून चुके हैं। अब हम इसमें काली मिर्च पाउडर डाल देंगे, नमक भी डाल देंगे और इसे चलाएंगे। और अब जो चावल ग्लास में लिया था उसे अच्छे से धोकर 20 से 25 मिनट तक मैंने रखा था, वो डाल देते हैं। अब चावल को भी 10-15 सेकंड तक भूनेंगे, इससे पुलाव का टेस्ट बढ़िया आएगा। अब जिस ग्लास में मैंने चावल लिया था उसी ग्लास से लगभग 1.25 ग्लास, मतलब 1 ग्लास और 1/4 ग्लास पानी डालेंगे। अब प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा देंगे और 2 सीटी आने तक पकने देंगे। 2 सीटी आ चुकी है। अब गैस को बंद कर देते हैं और ठंडा होने तक छोड़ देंगे, क्योंकि अगर बीच में ढक्कन खोला तो चावल कच्चे रह सकते हैं। अब हमारा कुकर ठंडा हो चुका है। आप देख सकते हैं चावल भी अच्छी तरह से पक चुके हैं। अगर आप चाहें तो तेजपत्ता इसमें से निकाल सकते हैं। और अब पुलाव सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। हम इसे दूसरे बाउल में निकाल लेते हैं। और गार्निशिंग के लिए इसमें थोड़ा धनिया पत्ता ऊपर से डाल देंगे। आप इसे गर्मा गर्म किसी भी सब्जी के साथ खा सकते हैं। सबसे पहले हम चावल बनाएंगे। इसके लिए एक बड़े पतीले में 1.5 लीटर पानी उबलने के लिए रख देंगे। इसमें 1 टेबलस्पून तेल डालेंगे, आधा छोटी चम्मच नमक डालेंगे और अब इसे ढक देंगे और इसमें उबाल आने देंगे। यहाँ मैंने 1 ग्लास बासमती चावल लिया है। इसे अच्छे से धोकर 10 मिनट के लिए भिगो दिया था। ये चावल अब पानी में डाल देंगे। चावल को बीच बीच में चलाते रहेंगे। अब चावल को चेक करते हैं। देखिए हमारा चावल पक चुका है। अब गैस बंद कर देंगे। अब इस पके हुए चावल को छन्नी से छान लेंगे और अब चावल के ऊपर ठंडा पानी डालेंगे, जिससे चावल गर्म की वजह से ज़्यादा पकेंगे नहीं और ना ही चिपकेंगे। इसे एक बार कलछी से चला लेंगे बस, और इसे ठंडा होने देंगे। जब तक हमारे चावल ठंडे हो रहे हैं तब तक चलिए बाकी का प्रोसेस कर लेते हैं। गैस पर कढ़ाई रखेंगे, 3 टेबलस्पून तेल डालेंगे। तेल गरम होने पर 10 से 12 कलियां लहसुन की बारीक कटी हुई और 2 से 3 हरी मिर्च बारीक कटी हुई डालेंगे
और एक बड़ा प्याज लंबा पतला कटा हुआ डाल देंगे। इसे बीच बीच में चलाते हुए हम इसे सॉफ्ट होने तक भून लेंगे। प्याज थोड़ा सॉफ्ट होने पर इसमें 3/4 कप कटे हुए गाजर डालेंगे। 1 मिनट गाजर को पकाने के बाद इसमें 200 ग्राम मशरूम डाल देंगे। मशरूम को अच्छे से धोकर उसका ऊपर का छिलका निकाल कर डालें। मशरूम को थोड़ा सॉफ्ट होने तक भूनेंगे, लगभग 1 से 1.5 मिनट तक। मशरूम हमारा सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें 3/4 कप मटर और 1 कप कटी हुई शिमला मिर्च डाल देंगे। यहाँ मैंने फ्रोज़न मटर लिया है। अगर आप ताज़ा मटर ले रहे हैं तो मटर को गाजर के साथ शुरू में ही डालें और सॉफ्ट होने तक पका लें। अब इसमें 1 छोटी चम्मच नमक डालेंगे। नमक आप हिसाब से ही डालें क्योंकि हमने चावल में भी थोड़ा नमक डाला है। यहाँ हम मटर और शिमला मिर्च को ज़्यादा नहीं पकाएंगे, बस 15 से 20 सेकंड तक ही पकाएंगे। लगभग 15 सेकंड बाद इसमें 2 टेबलस्पून डार्क सोया सॉस डालेंगे। 1 टेबलस्पून वाइट विनेगर डालेंगे। मिला लेंगे इसे अच्छी तरह और 25 से 30 सेकंड पकाएंगे। 25 से 30 सेकंड बाद इसमें पके हुए चावल डाल देंगे। आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल देंगे और अच्छी तरह से मिला लेंगे। गैस लो ही रखेंगे और 10-15 सेकंड पकाने के बाद थोड़ी धनिया पत्ती बारीक काट कर डाल देंगे। मिला लेंगे अच्छे से। थोड़ा ग्रीन प्याज डालेंगे। बस हमारा गर्मा गर्म मशरूम पुलाव तैयार है सर्व करने के लिए। इसे सर्विंग प्लेट में निकालेंगे और ऊपर से धनिया पत्ती डालकर गार्निश कर लेंगे। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है हमारा मशरूम पुलाव। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव themanitaMehta.com पर शेयर करें। और यदि वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।